गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, गेम ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स में मैं राज आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि बूफर में एक साइड का स्पीकर अगर नहीं बजे तो आप क्या करें। जैसे लेफ्ट और राइट, ये 2.1 है, इसमें आउटपुट में एक बज रहा है, दूसरा नहीं बज रहा है। तो सबसे पहले आपको जो चेक करना है वो दोनों ये स्पीकर को चेक करना है आपको। आप कंटिन्यूटी रेंज में लगा के चेक कर सकते हैं। मीटर की लीड सही लगी होनी चाहिए, ये ठीक है। और ये वाला दोनों सही है, ठीक है। दोनों में कंटिन्यूटी कुछ मिल रहा है, दोनों सही है। आपके पास कंटिन्यूटी या मल्टीमीटर नहीं है तो आप कंटिन्यूटी टेस्टर से चेक कर लीजिए। कंटिन्यूटी टेस्टर नहीं है तो एक छोटी वाली बैटरी 1.5 वोल्ट की बैटरी से भी आप चेक कर सकते हैं, दोनों में सप्लाई देके। तो ये मेरा ठीक है, मैं आउटपुट वाले में लगा देता हूँ। उसके बाद देख लीजिए आप, ऑडियो आउटपुट में मैं लगा देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको खोल लेना है। इसमें प्रॉब्लम है कि बज रहा है स्पीकर, मेन स्पीकर बज रहा है, ये भी बज रहा है और एक नहीं बज रहा है, ये वाला। तो आपको खोल लेना है। सब में 20-30 आईसी लगी हुई है, देखिए 20-30 आईसी लगी हुई है, ठीक है। ठीक है, मैं दिखा दूंगा आपको अच्छे से आईसी का नंबर। और ये जो लगा हुआ है, नॉर्मली आप इतना देखते होंगे बूफर किट में, इधर का पार्ट, इधर का पार्ट, पर इसमें ये किट एक्स्ट्रा लग रहा है जो कि ट्रांसफार्मर के बदले लगाया गया है। एडाप्टर का काम कर रहा है ये, एसएमपीएस का। ये सप्लाई को 12 वोल्ट करके यहाँ दिया जा रहा है। इसमें ट्रांसफार्मर नहीं है, ट्रांसफार्मर की वजह से एसएमपीएस लगाया हुआ है, एडाप्टर लगाया हुआ है। अब आपको क्या करना है, सिर्फ पावर दे देना है। इसमें पावर आ चुका है यहाँ पे। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि 20-30 का जो 4 नंबर पिन होता है वो आउटपुट पिन होता है, ठीक है। आउटपुट पिन, जैसे 20 नंबर का जो 4 नंबर पिन होता है आउटपुट पिन होता है, ठीक है। तो पहले आप इसको नॉर्मल मोड में रखें। इसको आप प्रॉपर कनेक्ट करें। देखिए ये 4 नंबर पिन जो है, मैं 20-30 ट्रांजिशन निकाल के पहले आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये एक नया 20-30, ठीक है, आपको दिख रहा होगा अच्छे से, ठीक है। इसमें देखिए ये पिन नंबर 1 है, ये पिन 1 है, ये 2 है, ये 3 है, ये 4 है, ये 5 है। तो 4 नंबर पिन इसका आउटपुट पिन होता है। अगर इस किट में ये ऐसे लगा हुआ है, ऐसे लगा, इसका मतलब ये वाला पिन, ठीक है, ऐसे लगा हुआ है। पीछे तरफ से आप गौर करेंगे अपने तो पता चलेगा ऐसे, यानी आप देख पा रहे हैं आगे तरफ 2, पीछे तरफ 3। तो ये जो है ये 4 नंबर पिन है, ठीक है। 3 लगा हुआ है, 2 को अलग अलग स्पीकर के लिए, एक इसमें वूफर लगा हुआ है इसके लिए। तो आप देखिए यहाँ पे हम दे रहे हैं, वाइब्रेशन मिल रहा है, इसका मतलब ये सही है। यहाँ पे दिए, ये नहीं मिला, इस पे दे रहे हैं, यहाँ मिल रहा है, मतलब ये दोनों ठीक है, ये आपका खराब है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसी वजह से एक ठो नहीं बज रहा है। आपको क्या करना है, इसको निकाल के नया 20-30 लगा देना है। तो मैं इसको निकाल के इसको लगा के आपको दिखा देता हूँ। केयर से डिसोल्डरिंग करें आप, ताकि ट्रैक ना टूटे, वरना फिर आपको जम्फर लगाना पड़ सकता है। ठीक है, 20-30 में आपको पहले बता चुका हूँ। इस पर नंबर नहीं दिख पा रहा है, ये हीट खराब होने के बाद हीट भी होता है, इसके चलते नंबर बहुत हल्का दिख रहा है, जो कि कैमरे में दिखना थोड़ा मुश्किल है। तो नया जो है, ठीक है, मैं नया 20-30 लगा के फिर मैं आपको दिखाता हूँ। अच्छे से इसको सोल्डिंग करें ताकि 2 लेग आपस में ना टकराए, शॉर्ट ना हो जाए, वरना आपका फिर से ये शॉर्ट होकर डेड हो सकता है, ये खराब हो सकता है ऐसे।
अच्छे से सोल्डिंग हो चुका है। मैं फिर से इसको पावर देता हूँ, ठीक है, सप्लाई आ गया, ठीक है। अब देखिए आप मिल रहा सिग्नल, देख रहे हैं आप, देखिए आने लगा। तो अब आपका दोनों साइड का स्पीकर प्रॉपर काम करने लगा है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, और यूं ही मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहें, और कमेंट जरूर करें। मैं प्रत्येक कमेंट का रिप्लाई करता हूं, और साथ ही मैं घर में यूज होने वाले प्रत्येक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का रिपेयर करने का एक एक करके मैं वीडियो बहुत जल्द से जल्द लाने का कोशिश करते रहता हूं। और आपको जिस टाइप का वीडियो चाहिए, जिस भी डिवाइस पे वीडियो चाहिए, आप मुझे कमेंट करें। मैं पूरा कोशिश करूंगा कि मैं आप जिस टॉपिक पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का कमेंट आए उस टॉपिक में वीडियो बना के आप लोगों को दूँ। अगर वीडियो अच्छा लगता है, अगर मैं आपका किसी भी तरह से हेल्प कर पाता हूँ तो वीडियो को ज़रूर से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।